जय जय आनंद मोहन है मर्दे ए बानू आरजेडी के ही वोट देवे के बाद मैं रामदास चौधरी सब बनिया हूँ। अभी नर्वस आ रहा हूँ इतने लोगों के बीच में। जख्म है भरा भरा और तुम चोट खाने की बात करते हो। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। दिल मेरे तू दीवाना है पागल है मैंने माना है। लालू यादव की आवाज में कोई चुटकुला सुनाइए। कैसे चाय है? देखिए ये 5 रुपए का नींबू चाय बेच रहे हैं हम। आप तो लालू की आवाज निकाल रहे हैं। जी हम लालू जी के फैन हैं और उन्हीं के आवाज में चाय बेचते हैं। क्यों लालू जी के फैन हैं? क्योंकि तो हमारे बिहार के वो बड़े शान शौकत वाले नेता है, उन्हीं को पूछते हैं हम। नाम क्या हुआ आपका? मेरा नाम रामदास बिहारी है, वैसे रामदास चौधरी है, लेकिन मैं कलाकार हूँ, छोटा ही कलाकार से है। जी नहीं, मैं रामदास चौधरी सब बनिया हूँ। कहाँ के रहने वाले हैं आप? जी मैं सीतामढ़ी से रूनी सैदपुर से रहने वाले हैं। देखिए मेरे भाइयों नौजवान दोस्तों एवं साथियों, ये जो 2020 का जो चुनाव है इसमें आप सभी मेरे बिहार के जनता, मेरे नौजवान भाइयों दोस्तों साथियों, आप लोगों से यही उम्मीद है और यही अनुरोध है कि इस बार 2020 के विधानसभा के चुनाव में अपने छोटे भाई तेजस्वी यादव को भारी अपना आशीर्वाद, अपना प्यार और अपना मतदान देकर उन्हें बिहार की गद्दी पर बैठाने का काम कीजिए। और हम आप लोगों से वादा करते हैं कि आपके बिहार के अपना बिहार को तरक्की के उस ऊंचाई पर ले जाएंगे जहाँ से लोग यही कहेंगे, बाहर बिहार, बाहर तेजस्वी यादव। आनंद मोहन की आवाज में सुनाते हैं। जय आनंद मोहन, जय जय आनंद मोहन है मर्दे ए बानू आरजेडी के ही वोट देवे के बाद अब तेजस्वी यादव ऐलान कर बा कि बिहार के सत्ता में अब 10 लाख नौकरी दी हन। आज सुनो यही पर हम बनौले बानी एगो तेजस्वी भैया पर गीत और वो सुनाइए। जिया जिया नौजवान जिया जिया नौजवान कर अपन मतदान। जिया जिया नौजवान कर अपन मतदान। सॉरी सुन सुन नौजवान कर अपन मतदान। बनला अब की पहचान। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। जिया जिया नौजवान कर अपन मतदान। बनला अब की पहचान। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। नहीं बात से मुकरी नहीं भेदभाव करी। नहीं बात से मुकरी नहीं भेदभाव करी। हवे माता रावरी के हवे संतान। हवे नेता तेजस्वी महान जिया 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 हो बिहार के लाल। हवे नेता तेजस्वी महान दिहे 10 लाख नौकरी जवान। कहे राम जस बिहारी लिह बतिया बिचारी। कहे राम जस बिहारी लिह बतिया बिचारी। चाहे मजदूर चाहे किसान। हवे नेता तेजस्वी महान जिया जिया हो बिहार के लाल। दिहे 10 लाख नौकरी जवान। जिया जिया हो बिहार के लाल। ये गाना आप खुद लिखे हैं? जी आज ही लिखे हैं। आप ही जैसे एक प्रेस रिपोर्टर हैं, बड़े न्यूज़ के हैं, उनका नाम नहीं जानते, उन्होंने ही आज हम कुमार सानू का गाना गा रहे थे तो मैं उनका भी सेम टू गाता हूँ। तो वो ही बोले हैं कि
आप आरजेडी पर कोई गाना बनाइए, तो आज ही बनाया हूँ। क्या क्या क्वालिफिकेशन है आपका? मैं पढ़ाई लिखाई में आंगनवाड़ी केंद्र से हूँ। ज़्यादा स्कूल नहीं गया, आंगनवाड़ी और ट्यूशन व्यूशन हिंदी में पढ़ लिख लेते हैं, इसीलिए हिंदी गाना को, भोजपुरी गाना को सुनकर कॉपी पर लिखते हैं, उसको याद करते हैं और फिर गाते हैं। कुमार सानू की आवाज में एक गाना सुनाइए, कुमार सानू का कौन सा सुना है जो अभी? आपको मन हो सुनाइए, और सब लोग इनका तालियों से स्वागत कीजिए। आँख है, अभी नर्वस आ रहा हूँ इतने लोगों के बीच में, सब लोग अपने ही हैं। आँख है भरी भरी और तुम मुस्कुराने की बात करते हो, जिंदगी खफा खफा और तुम दिल लगाने की बात करते हो। मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता, तड़पता है ये दिल लेकिन ये आहें भर नहीं सकता। मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता, तड़पता है ये दिल लेकिन ये आहें भर नहीं सकता। जख्म है भरा भरा और तुम चोट खाने की बात करते हो। आँख है भरी भरी और तुम मुस्कुराने की बात करते हो। दिल मेरे तू दीवाना है, पागल है मैंने माना है, पल पल आहें भरता है, कहने से क्यों डरता है। दिल मेरे तू दीवाना है, नदियों को एहसास है, सागर में भी प्यास है, माना कि है अंधेरा घना, किसने किया तुझको मना, तारों की सम्मा जला सच होते सपने भी, ऐसा है मैंने सुना, दिल मेरे तू दीवाना है, पागल है मैंने माना है, पल पल आहें भरता है, कहने से क्यों डरता है। दिल मेरे तू दीवाना है। अभी मैं नहीं गा। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लालू जी की आवाज में सुनाइए, लंदन। लालू यादव की आवाज में कोई चुटकुला सुनाइए। उन्हीं के पास एक चुटकुला के माध्यम वो बिहार के शान के लिए कैसे अपने बिहार के शान बढ़ाते हैं, उस तरह से एक चुटकुला है, पुराना ही है। चुप हो जा। एक बार अंग्रेज उनके पास आते हैं, मिस्टर लालू, तुमसे तुम्हारा बिहार नहीं चलता है, चारों तरफ कचरा भरा है, हम तुमको कहता है तुम अपना बिहार हमको 1 हफ्ता के लिए दे दो, हम उसको लंदन बना देगा। लालू प्रसाद बैठे रहते हैं। अरे ससुर का नाते आते हैं शुरू हो गया। अरे आया है तो बैठो, तुम हमारे मेहमान हो, चाय पियो, बिस्कुट खाओ, बर वक्त आते ही शुरू हो गया। और बात रही हमारे बिहार के, तो हमारे बिहार को तुम 1 हफ्ता में लंदन बनाएगा ना, बर वक्त कहीं का। अरे हम तुमको कहते हैं तुम अपना लंदन हमको 1 रात के लिए दे दो, हम इसको बिहार बनवा देगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी मैं लालू जी का आवाज़ कॉपी करता हूँ, आनंद मोहन का आवाज़ कॉपी करता हूँ,
राजकुमार का आवाज़ कॉपी करता हूँ, सनी देओल का आवाज़ कॉपी करता हूँ और कुमार सानू का सॉन्ग पूरा सेम टू सेम गाता हूँ और भोजपुरी भी गाता हूँ। वोट दिए हैं कभी आप? जी, पिछले साल तो राजद को ही दिए थे, इस साल किसको दे रहे हैं? इस बार भी वही है। क्यों राजद को, क्यों लालू जी को सपोर्ट करते हैं? क्योंकि तो वो हमारे बिहार का नेता है, हमारे बिहार के लिए वो सोचते हैं, बिहार के शान से बढ़ाने वाले और बिहार में शान से जीने वाले नेता हैं। ऐसा तो नहीं है कि राबड़ी देवी के आवास के बाहर खड़े हैं इसलिए? क्या? अब मैं गांधी मैदान में भी चाय बेचता हूँ तो अधिकतर लालू जी की आवाज़ अपने कस्टमर को सुनाता हूँ, आनंद मोहन का सुनाता हूँ। अगर आप लोगों को इनका गाना और इनकी आवाज़ पसंद आया हो तो आप लोग हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, जितना हो सकता है शेयर करें। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।